الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين مولانا مقتدانا وهادينا وسيدنا أبي القاسم محمد ولأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين الذين أذهب الله عنهم الرجس أهل البيت وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها صلوات على محمد وعلى آله سورہ مبارکہ محمد کی 24 آیت ہے جس میں اللہ نے یہ ارشاد فرمایا ہے افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالھا بھلا یہ لوگ قرآن میں غور و فکر کیوں نہیں کرتے کیا ان کے دلوں پر تالے پڑے ہوئے ہیں قرآن مجید کی اور بھی بہت ساری دوسری آیات میں اور تمام روایات احادیث واقعات کا مطالعہ کرنے کے بعد پتہ یہی چلتا ہے کہ انسان کی سب سے بڑی عبادت کا تعلق اس کی عقل اور غور و فکر سے ہے اگر انسان میں سوچنے کی سمجھنے کی صلاحیت جتنی زیادہ ہوتی چلی جائے گی اتنی ہی اس کی عبادت میں پختگی پیدا ہوتی چلی جائے گی ایک عالم دین کا ایک فقرہ ہے ایک بات ہے انہوں نے اس طریقے سے کہا کہ دنیا میں جب تک لوگ پیدا ہوتے رہیں گے جب تک اسلام ہے جب سے اسلام آیا ہے اسلام تو پہلے ہی دن سے ہے حضرت آدم کی صورت میں مبلغ اسلام ہی تو تھے حضرت آدم علیہ السلام تو اسلام تو پہلے دن سے ہے اور قیامت تک اسلام ہے انہوں نے کہا کہ جب تک لوگ قیامت تک لا الہ الا اللہ کہتے رہیں گے اتنا اثر یعنی جو ہم کہہ رہے ہیں ہماری زندگی میں اس کا اثر آنا چاہیے دنیا کا کوئی فعل ایسا نہیں ہے کوئی کام ایسا نہیں ہے جس میں کوئی اثر نہ ہو مثلا اے سی چل رہا ہے آپ کو ٹھنڈک محسوس ہو رہی ہے اے سی کے چلنے کا اثر ہے پنکھا چل رہا ہے آپ کو ہوا لگ رہی ہے یہ پنکھے کے چلنے کا اثر ہے افطار کریں گے پانی پیئیں گے پیاس بجھے گی یہ پانی کا اثر ہے تو اسی طریقے سے جو میں عبادتیں کرتا ہوں لا الہ الا اللہ کہتا ہوں میری زندگی میں اس کا کوئی نہ کوئی تو اثر ہونا چاہیے نہ کوئی بھی چیز اثر سے خالی نہیں ہے بارش آئے گی اثر لے کے آئے گی اثرات لے کے آئے گی یوں ہی الارض بعد موتھا مردہ زمینوں کو بارش زندہ کر دے گی یہ بارش کا اثر ہے اور اس سے بھی بڑی بات حدیث کی صورت میں اس آیہ کریمہ کی ہی تفسیر میں علماء کرام لکھتے ہیں کہ اگر دنیا میں کہیں بھی ذرے کے برابر انصاف کیا جائے تو ایک ذرے کے برابر انصاف کہیں بھی ہو 40 بارشوں سے زیادہ فائدہ پہنچاتا ہے ایک ذرا سا انصاف اگر کسی کے ساتھ انصاف ہو جائے تو 40 بارشوں ایک بارش کا کتنا بے پناہ فائدہ ہے شمار نہیں کیا جا سکتا لکھا نہیں جا سکتا بیان نہیں کیا جا سکتا چونکہ جتنی بھی اس کائنات میں نعمتیں ہیں سب بارش کے وجود سے ہیں یہاں تک کہ کوئلے کے کانوں میں اگر ہیرے پیدا ہوتے ہیں تو اس کا بھی بارش کا ہی اثر ہے جناب یہاں تک کہ اگر مچھلیاں سمندروں میں زندگی گزارتی ہیں تو بارش کا ہی اثر ہے میں سوچ رہا تھا ایک مرتبہ بہت غور و فکر کے ساتھ کہ ٹھیک ہے زمین پہ بارش ہوتی ہے
प्यासी जमीन है, बहुत अच्छा है, लेकिन बारिश से कहीं, जमीन से कहीं ज्यादा तो बारिश समंदरों पे हो जाती है। ये मसला नहीं समझ में आ रहा है। एक रोज तफसीर की किताब पढ़ रहा था, तफसीर देख रहा था, तो उन्होंने तहरीर किया कि समंदरों पे, साहिलों पे इसलिए ज्यादा बारिश होती है कि मछली की हयात का सारा ताल्लुक बारिश के कतरात से होता है। अगर समंदरों पे बारिश ना आए तो मछलियां जिंदा नहीं रह सकती। और उसके बाद उन्होंने तहरीर किया कि साहिली इलाकों में जो लोग रहते हैं, यानी समंदरों के किनारे जो लोग रहते हैं, उनके बकौल, उनके बयान के मुताबिक वो कहते हैं कि जिस साल बारिश कम होती है उस साल मछलियां भी पैदा कम होती हैं। तो यानी जमीन की भी जिंदगी बारिश से है, समंदरों में जो जिंदगियां हैं वो भी बारिश से है। तो इस एतबार से जितनी इंसान के अंदर गौर व फिक्र होती चली जाएगी उतनी उसके अंदर पुख्तगी पैदा होती चली जाएगी, और जितना इंसान के अंदर अल्लाह की जात पे भरोसा होता चला जाएगा उतना ही उसके आमाल में सच्चाई होती चली जाएगी। मसलन मैं बेईमानी क्यों करूंगा जब मुझे अल्लाह के देने पे भरोसा नहीं होगा? मैं जुल्म क्यों करूंगा जब मैं खुदावंद आलम की अदालत पर यकीन नहीं रखूंगा? मैं किसी को क्यों सताऊंगा, झूठ क्यों बोलूंगा जब मुझे सच्चाई की, लेकिन जब मुझे पता है कि खुदा वहां मुझे रिज्क पहुंचा सकता है जहां दुनिया की कोई ताकत शिकवे मादर में नहीं पहुंचा सकती, अगर ये भरोसा मेरी जिंदगी में उतर आए तो झूठ की कोई गुंजाइश नहीं रह जाती। एक सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। फिर झूठ की कोई, बेईमानी की कोई गुंजाइश ही नहीं रह जाती। मैं चूंकि अल्लाह पे भरोसा नहीं रखता इसलिए मेरे अंदर ला इलाहा इल्लल्लाह कहने का असर नहीं है। तो इस कायनात में जितनी भी चीजें हैं अपना कोई ना कोई असर रखती है, तो मुझे अपनी इबादतों के बाद असर को तलाश करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? मातम करने के बाद, मजलिस करने के बाद, रोजा रखने के बाद, कुरान मजीद की तिलावत करने के बाद मैं ये ढूंढूं कि मैंने ये जो अमल किया है इसके बाद मेरी जिंदगी में क्या बदलाव आया? नहाने के बाद कुछ बदलाव आता है कि नहीं आता? चाय पीने के बाद कुछ बदलाव आता है कि नहीं? अरे आंख लगी हुई है, क्या हो गया कि चाय, नाश्ता नहीं आया, चाय नहीं मिली? चाय जैसे ही मिल जाती है सुस्ती दूर हो जाती है। बदलाव आया कि नहीं आया? असर आया कि नहीं आया? तो पता चला कोई एक कायनात में एक रेजा भी अपनी जगह से नहीं हटता मगर अपना असर छोड़ जाता है। तो फिर मेरी जिंदगी भर के जिंदगी, पूरे दिन की रोज की जिंदगी का मैं हिसाब लगाऊं, आज सुबह की नमाज पढ़ी तो क्या असर आया, दोपहर की नमाज पढ़ी तो क्या मैं बदला, मसलन मगरबैन पढ़ा तो मैंने क्या बदला, कुरान की तिलावत की तो क्या आया, रोजा रखा तो क्या हुआ, थी मसलन मैं अपनी पूरी जिंदगी के लिए। और इमाम ने तो यहां तक के इरशाद फरमाया कि जो इंसान 24 घंटे में से दो लम्हे, 4 सेकेंड, 1 मिनट इसलिए ना निकालता हो कि वो अपनी रोज की जिंदगी का हिसाब ना कर ले तो मेरा शिया नहीं है। इमाम ने फरमाया वो हमारा शिया नहीं है जो रोज का हिसाब रोज ना रखता हो। तो जब हमारी जिंदगी में, तो हम ये तलाश करें कि हमारी जिंदगी में इन बातों का असर क्या है। मतलब पैगंबर इस्लाम की हदीस, 1000 हदीसें याद की है, 1000 हदीसें, 1000 बातें, 1000 कुरान मजीद की आयतें, रमजान मुबारक में तिलावत की है, आयतें पढ़ी है, हदीस सुनी है, मजलिसें पढ़ी है, सब कुछ हुआ है, लेकिन उसका असर, बात हमने मानी कितनी है? अच्छा, एक अगर बात मान ले हम पैगंबर की, नबी की, अपने आइम्मा की, एक बात कुरान की कोई एक बात मान ले तो देखिए उसका असर कितना होता है। मैं एक वाकया आपकी खिदमत में पेश करता हूं। हदीस के मुताबिक बहुत बड़ी बड़ी बातें हमारे सामने आती है। पहले तो एक शख्स पैगंबर इस्लाम की खिदमत में आया, देखिए हदीस, कभी कभी कैसे कैसे सवाल की अक्ल को खोल देते हैं और इंसान को इत्मीनान बख्शते हैं कि अल्लाह की कुदरत अजीम है। आता है एक शख्स और आने के बाद कहता है कि अल्लाह के नबी हमारा हिसाब किताब कौन लेगा? पैगंबर ने फरमाया हमारा रब। इसने कहा हम तो कामयाब हो गए। अल्लाह के नबी ने पूछा कैसे? कहा बिल्कुल सामने की बात है, जब ताकत करीम के हाथों में होती है तो करम करता है, और जब ताकत जलील के हाथों में होती है तो जुल्म करता है। और परवरदिगार आलम का करम किस जग, किस वक्त नहीं था उसके करम, हमारे हाल किस वक्त शामिल है हाल नहीं था उसका करम।
क्या जब हम शिकम मादर में तब उसका कर्म नहीं था? यहां तक के हदीस में आया है करम वो करीम है परवरदिगार और किसी के मांगने का भी मोहताज नहीं है। रिवायात के एतबार से सखावत में और करम में यही फर्क है। सखी उसको कहते हैं जो मांगने का इंतजार कर रहे तो मांगने पे देते उसको सखी कहते हैं, और करीम जो मांगने का इंतजार ना करता हो, जरूरत आ जाए तो जरूरत के मुताबिक अता कर दे, उसको सखी कहते हैं। तो इस लिहाज से जो है कौन सा दिन ऐसा है जो हम अपने परवरदिगार के करम से दूर है और मालिक की करम से बाहर एक लम्हा भी नहीं, यानी कोई औकात ही नहीं है, जिंदा ही नहीं रह सकते। अगर एक सेकंड भी उसका करम शामिल हार ना हो तो जिंदा ही नहीं रह सकते। उसके बाद ये शख्स आया पैगंबर इस्लाम की खिदमत में और आके कहता है ऐ अल्लाह के नबी, कोई एक ऐसी छोटी सी बात, बहुत बड़ी बड़ी बातें नहीं, कोई एक छोटी सी ऐसी बात बता दीजिए। मैं बहुत पढ़ा लिखा आदमी नहीं हूं और बहुत अमल भी नहीं कर सकता कि मैं रात दिन मस्जिदों में बैठूं और साहब चिल्ले खींचूं और तस्बीह हाथ की जो है पूरा पूरा महीना निकाल लूं, ऐसा भी नहीं। एक छोटा सा मुख्तसर सा एक अमल बता दीजिए ऐ अल्लाह के नबी, और उसका असर ये हो, उसकी जजा ये हो, उसका बदला ये हो कि जन्नत में आपके दर्जे में जगह पा जाऊं। अमल बहुत मुख्तसर सा हो, जजा ये हो कि जन्नत में आपके दर्जे में जगह पा जाऊं। ऐसे अमल है, मगर है वही कि हम उन बातों पर अमल कर लें जिन बातों को हमारे नबी हमारे आइम्मा ने बताया है, बस वो बातें हमारी जिंदगी में अमली सूरत में आ जाए और उनके असरात हमारी जिंदगी में दिखाई दें। यही सबसे बड़ा मजहब है, यही दीन है, यही इबादत है। मसलन नमाज पढ़ी है तो नमाज का असर हो, रोजा रखा है तो रोजे का असर हो, मातम किया है तो मातम का असर हो, मजलिस की है, अजादारी की है तो अजादारी का असर हो, झूठ से पाकीजा हो जाए हमारा समाज और माशरा, अमानत से मालामाल हो जाए समाज और माशरा, अमानतदारी, ये सारी बातें वो हैं जिसमें जो है बड़ी इज्जत पाई जाती है। नहजुल बलागा में इमाम ने कलमा नंबर 113 में 18 नसीहतें पेश की हैं, 18, जिनमें एक एक जुमला इतना अजीम है कि इंसान वाकयन फरमाते हैं अक्ल से ज्यादा फायदेमंद कोई चीज नहीं है, उज्ब से ज्यादा खुदपसंदी से ज्यादा तन्हाई वहशतनाक कोई तन्हाई नहीं है, तदबीर से बेहतर कोई अक्ल नहीं है, तौफीक से बेहतर कोई कायद नहीं है। लेके आया था मैं किताब, मगर मौलवी साहब की वजह से खोलने की हिम्मत नहीं हो रही। एक सलवात पढ़ रहे मोहम्मद वाले मोहम्मद देखो तो इस वजह से जो है मुझे ऐसा यक था कि साहब चले जाएंगे फिर मैं अपना काम कर लूंगा कायदे से। खैर, तो ये 18 नसीहतें जो बेपनाह, मसलन अक्ल से ज्यादा फायदेमंद कोई चीज नहीं है, इसमें ही फरमाते हैं कि ला कायदा कत तौफीक, तौफीक से बेहतर कोई कायद नहीं है तौफीक। अब इस सिलसिले में मसलन जो इन्होंने तफसीर की है, शरह की है, उसमें लिखते हैं कि तौफीक का मतलब है किसी चीज हालात को आपके मुआफिक बनाना, तौफीक का मतलब है हालात को आपके मुआफिक बनाना। मसलन दुआ के लिए आपके मिजाज में नरमी पैदा कर दे, तभी तो आपकी आंखों में आंसू आएंगे। जब खुदा आपके मिजाज में नरमी पैदा कर देगा तभी तो आंखों में आंसू पैदा होंगे, और जब आंखों में आंसू पैदा हो जाते हैं तो पैगंबर ने फरमाया कि खुदा को इस दुनिया में से दो चीजों में से ज्यादा कोई चीज महबूब नहीं है, एक वो अश्क का कतरा जो खौफ इलाही में आंखों में आ जाए, और एक वो खून का कतरा जो राह खुदा में गिर जाए, उससे बेहतर कोई दौलत। तो जब तक तौफीक नहीं है, क्या क्या कहा, ला कायदा का तौफीक, तौफीक से बेहतर कोई कायद नहीं है, यानी हालात मिजाज के मुताबिक हो जाए, दुआ के लिए हाथ उठे, मस्जिद हो, नर्म मिजाजी पैदा हो जाए, इंसान अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाए, आलिम दीन भी मसलन मुसल्ले पे हो, ऐसा हो कि जो अल्लाह की बारगाह में यकीनन
हमें जो है उनको देखने के बाद हमें अल्लाह की याद आ जाए, तो ये सारे के सारे हालात ऐसे बनते हैं कि जो हमें दुआ के लिए हाथ उठाने के लिए सारे हालात फराहम हो जाते हैं, तो इससे बेहतर और क्या हो सकता है। ला कायदा का तौफीक, तौफीक से बेहतर कोई कायद नहीं है। और यही बात जनाब दाऊद अलैहिस्सलाम ने भी कही थी, जब उन्होंने कहा कि परवरदिगार आलम ने जनाब दाऊद से कहा, ए दाऊद मेरी शान के मुताबिक मेरा शुक्रिया अदा करें, तो जनाब दाऊद अलैहिस्सलाम ने कहा, खुदाया अगर तेरी शुक्र के लिए सजदे में सर रख दूं तो सजदे तक ले जाने की भी तो तू ही तो तौफीक देगा, तो पहले तो इस पे सजदा करूं कि तूने तौफीक दी, फिर सजदे के शुक्र पे तौफीक करूं, तो मैं तो एक तौफीक का भी शुक्रिया अदा नहीं कर सकता, तेरी सारी नेमतों का शुक्रिया कैसे अदा कर सकता हूं। तो तौफीक से बेहतर कोई कायद नहीं है। ला रिबा का सवाब, सवाब से बेहतर कोई फायदा नहीं है, कोई फायदा नहीं है सवाब से बेहतर। ला तिजारत का अमल सालेह, अमल सालेह से बेहतर कोई तिजारत नहीं है। अमल सालेह कुरान मजीद सूरह मुबारक है, सब की उन आयात का जरा सा मुताला कर लिए जिसमें कुरान ने कहा है, हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, क्या मैं तुम्हें एक ऐसी तिजारत ना बताऊं जो तुम्हें अजाब अलीम से निजात दे दे। और वो क्या है, तुजाहिदून फी सबीलिल्लाह बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम। और फिर इसका असर ये होगा कि जब तुम खुदा की राह में तिजारत करोगे तो असर क्या होगा, युग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम, खुदा तुम्हारे गुनाहों को माफ कर देगा। और यहीं तक नहीं कि खुदा तुम्हारे गुनाहों को माफ कर देगा, बल्कि ये इसमें जो लफ्ज आता है वो मसाकिनो तय्यबतन, और खुदा तुम्हें पाको पाकीजा घर अता करेगा, खुदा तुम्हें पाको पाकीजा घर अता करेगा। यानी दुनिया की सारी नेमतें हो हमारे पास लेकिन घर में पाकीजगी ना हो, सुकून ना हो, तो दुनिया की कोई नेमत हमें नींद की लज्जत अता नहीं कर सकती। मगर मुख्तसर सी नेमत हो, घर में बीवी भी पाको पाकीजा हो, औलाद भी पाको पाकीजा हो, घर तहारत और पाकीजगी से भरा हुआ हो, खुदा की कसम लाखों अरबों रुपए की दौलत एक तरफ और ये घर का सुकून एक तरफ है? तो इस एतबार से क्या फरमाया, ला तिजारत का क्या अमल साले, अमल साले से बेहतर कोई तिजारत नहीं है। इसी तरीके से इसमें पूरे खुतबे पूरे जुमले यानी कलमा नंबर 113 में 18 नसीहतें इमाम ने फरमाई है, और उसके बाद जो हम मुकम्मल जिसके अदा करने पर पूरी की पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इन बातों का हमारी जिंदगी में असर हो। अब ये शख्स आया पैगंबर इस्लाम की खिदमत में, अल्लाह के नबी मुख्तसर सी बातें हो, ये सब मुख्तसर सी बातें हैं, मुख्तसर सी बातें हो अल्लाह के नबी, और मुझे जन्नत में आपके दर्जे में जगह मिल जाए, लेकिन सारा असर तब होगा जब हम इन बातों पर अमल कर लें। पैगंबर ने भी कहा ठीक है, बहुत मुख्तसर का अमल पैगंबर इस्लाम ने फरमाया, जाओ ला तगदब, इतना छोटा कि तीन जुमलों में तीन लफ्जों में फरमा दिया ला तगदब, जाओ कभी गुस्सा ना करना। अब देखिए इसका असर कैसे होता है, एक बात का असर अगर वो उतर जाए हृदय में, अगर वो उतर जाए दिल में, तो एक बात का असर कितना बड़ा होता है। अगर उस पर अमल हो जाए तो असर देखिए एक बात का कितना बड़ा है। और जब इंसान गौर करता है तब उसे अंदाजा होता है कि नेमतें कितनी बड़ी है। ये चल दिया पैगंबर इस्लाम की खिदमत से चला गया, पैदल के सफर थे या ऊंट घोड़े के सफर थे, देर लगती थी सफर पहुंचने में, वतन पहुंचने में देर लगती थी, अब तो बहुत आसान हो गया सफर। लिहाजा ये जब अपने वतन पहुंचा, वतन पहुंचने के बाद इसने देखा, तय तो किए हुए था ये कि पैगंबर की बात पर अमल करेंगे, तो इसने देखा कि इसका कबीला और दूसरे कबीले के लोग लड़ रहे हैं आपस में, खुरेजी इधर भी हो गई, खुरेजी इधर भी हो गई, लोग इधर के भी कत्ल हुए, लोग इधर के भी कत्ल हुए, फितरी था गुस्सा ना। इंसान को जो है सबसे बड़ा जज़ा, सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी कामयाबी उसी वक्त होती है जब वो खिंचाव को तोड़े, कशिश को तोड़े।
तभी तो सबसे बड़ी कामयाबी है। एक तरफ खिंचाव है, हुस्न है, दौलत है, खिंचाव है, मगर इंसान इससे बालातर होके इस खिंचाव को तोड़ दे तो इससे बड़ा बहादुर कोई नहीं है। पैगंबर से मालूम किया सबसे बड़ा शुजा कौन है, तो पैगंबर ने कहा जिसे गुनाह दावत गुनाह दे रही हो और वो अपने आप को गुनाह से रोक ले, इससे बड़ा बहादुर कोई नहीं है। तो खिंचाव को जो तोड़ दे, हिसार को जो तोड़ दे, ख्वाहिश एक तरफ खींच के ले जा रही है मगर इसने कहा अल्लाह की बारगाह में क्या जवाब देंगे, इससे रुक जाए, इससे बड़ा कोई अब जज्बात। तो कह रहे थे तलवार निकाल ले, तलवार निकाल भी नहीं, चूंकि लोग इसके भाई बहन कत्ल हो गए थे, खुरेजी बहुत ज्यादा हो गई थी, तलवार इसने निकाल भी ली। ऐसे तलवार निकाल के बेनियाम करके दौड़ा जा रहा था, मार डालूंगा, कत्ल कर दूंगा, ये कर दूंगा, इंतकाम लूंगा। दौड़ते दौड़ते इसे एक बात समझ में आई, जहां से हमारी गुफ्तगू शुरू हुई थी उसको याद रखिएगा, हर चीज का एक असर है। तो हमारी जिंदगी में नबी की बातों का असर आना चाहिए, नमाज का असर आना चाहिए, कुरान की तिलावत का असर आना चाहिए, रोजे का असर आना चाहिए, तभी तो फायदा पहुंचेगा। मुकम्मल तौर से फायदा तभी पहुंचेगा जब इन बातों के असरात हमारी जिंदगी में देखे जाएं। ये दौड़ा जा रहा था, जाते जाते इसे ख्याल आया कि तुम अल्लाह के नबी की खिदमत में क्यों गए थे। इसने कहा कि एक ऐसा अमल मालूम करने के लिए जो जन्नत में मुझे उनके दर्जे में पहुंचा दे। कहा उन्होंने क्या बताया था? कहा उन्होंने बताया था ला तग़ज़ब, गुस्सा ना करना। कहा जिस चीज से रोका था तू वही अंजाम दे रहा है और उम्मीद करता है कि अब जन्नत में भी चला जाए। देखिए कितनी बड़ी बेअकली है, इमाम ने जहां से रोका है रुक नहीं रहे और उम्मीद कर रहे हैं कि जन्नत में चले जाए, इमाम अली जन्नत दे देंगे, मौला जन्नत दे देंगे, जन्नत दे देंगे, बेशक जन्नत मिल जाएगी, मगर कम से कम उनके एहतराम में उतनी बात तो कबूल कर लेनी चाहिए कि जहां से उन्होंने रोका है वहां नहीं जाना। इतनी बात तो हमें कबूल करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए? एक बच्चे को भी नहीं आप समझा सकते, मैं अपने बच्चे को नहीं समझा सकता कि मसलन मैं अपने बेटे देखो बेटा वो मत करना कि और आप क्यों कर रहे, तो एक बच्चे को भी नहीं समझाया जा सकता। तो इसी एतबार से इसने कहा, आपने आपसे कहा, आप खुद से कहा कि पैगंबर की तुम बात मान नहीं रहे, अल्लाह के नबी की बात नहीं मान रहे और जन्नत में जाने की तमन्ना रखते, होश में हो कि बेहोश हो? ये होश में आया, और जब ये होश में आया तो इसने तलवार को नियाम में रखा। पैगंबर इस्लाम की बात का असर इसके दिल में उतर चुका था, हृदय में उतर चुका था, और जब इसने तलवार को नियाम में रखा तो एक ऊंची सी जगह पे गया, और एक ऊंची सी जगह पे जाने के बाद इसने कहा लड़ाई के खुरेजी के जो असरात सामने आ गए हैं, कितनी औरतें बेवा हो गई, क्या बस नहीं है? कितने बच्चे यतीम हो गए हैं, क्या बस नहीं है? कितने लोगों के घर उजड़ गए हैं, क्या बस नहीं है? बताओ, और कितने लोगों को जो है यतीम करना चाहते हो, कितनी औरतों को बेवा करना चाहते हो, बताओ, और कितना लड़ना चाहते हो? अब ये तो हम सब जानते हैं कि लड़ाई के असरात कितने खतरनाक होते हैं, आदमी पनप नहीं सकता, लड़ने वाला आदमी कई कभी ऊपर नहीं उठ सकता। इतनी औरतें बेवा हो गई, इतने बच्चे बेवा हो गए कि बस नहीं है, अभी होश में नहीं आए। देखो अगर तुम्हारा नुकसान हुआ है, तुम्हारा कत्ल हुआ है, तुम्हारा खून बह गया, तुम्हारा घर उजड़ गया, तो बस यही करो, इतना ही बहुत काफी है। मेरा भी नुकसान हुआ, तुम्हारा भी नुकसान हुआ, लेकिन हम अपने नुकसान को भूल जाते हैं। तुम्हें बताओ तुम्हारा जितना भी नुकसान हुआ है मैं अपने जाती माल से उसे पूरा करने के लिए तैयार हूं, मगर बस अब लड़ाई करने की जरूरत नहीं है, अब ज्यादा खुरेजी करने की जरूरत नहीं है। इसने जब पैगंबर की बात का असर ले लिया तो सामने वाले का जवाब सुनिए, सामने वाले का जवाब क्या आया? उसने आवाज देके कहा अगर तुम इतने बुलंद हो कि हमारा नुकसान पूरा करने के लिए तैयार हो तो हम शराफत में तुमसे पीछे नहीं है, अगर तुम देने के लिए तैयार है तो हम माफ कर देने के लिए तैयार है। पैगंबर की एक बार कितना अगर एक भी गला कट जाता था तो एक एक जान की कोई कीमत तहरीर कर सकता है कि एक जान की कीमत क्या है?
एक जिंदगी कितना फायदा पहुंचा सकती है, कोई नहीं भाई। जिंदगी से कीमती कोई दौलत नहीं है। तो इस एतबार से जरा हम गौर करें कि हम अगर पैगंबर, जब एक बात का असर इतना हो सकता है, तो अगर चंद बातों पे हमारी जिंदगी में अमल हो जाए, कोई एक बात मान ले पैगंबर की, नबी की, इमाम की, इनकी तो सबकी बात एक ही है। 14 अलग अलग कह सकते हैं, तादाद में 14 है, मगर बात सबकी एक है। याद है, इनकी तो सबकी बात एक है, बल्कि इनकी नहीं, कुरान की भी बात वही है। जो इनकी बात है वही कुरान की है, जो कुरान की है वो इनकी है। मैं हमारी हदीसों को जब देखूं कि कुरान की मुखालिफत कर रही है, फिर वो मेरी नहीं है, बल्कि दीवार पे दे मारो, है कि नहीं। तो जो कुरान है वो इनकी बातें हैं, और जो इनकी बातें हैं वही कुरान है। इस एतबार से हम गौर करें कि हमने नबी की बात का, अल्लाह की बात का कितना असर लिया। अब उन आलिम दीन का आखिर में जुमला सुनिए, उन्होंने कहा कि कयामत तक जितने लोग पैदा होते रहेंगे और जितने लोग ला इलाहा इल्लल्लाह कहते रहेंगे, कयामत तक सारे मुसलमान ला इलाहा इल्लल्लाह कहने का उतना असर नहीं लेंगे जितना असर एक मर्तबा में अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब ला इलाहा इल्लल्लाह कहने का एक मर्तबा में असर लेते थे। तो ला इलाहा इल्लल्लाह कहने का असर, बस ये सबसे बड़ी नसीहत है, सबसे बड़ी मजलिस है। एक आलिम दीन की खिदमत में, एक आलिम दीन गए फारिग होके, कहा खुदा हाफिज़ हुजूर, अपने वतन जाना चाहता हूं तबलीग के सिलसिले में। कुरान का भी यही फैसला है कि तुम में से कुछ लोग क्यों नहीं निकलते ताकि वो इल्म दीन हासिल करें, और जब अपनी कौम की तरफ पलटे तो उन्हें दीन की बातें बताए, नसीहत करें। कुरान मजीद का भी यही फैसला है। ये फारिग हो चुके थे, तालीम के एतबार से अपने उस्ताद की खिदमत में गए, और इनके उस्ताद से इन्होंने कहा कि हुजूर, बहुत दिनों तक आपकी खिदमत में रहा, जाने को तबीयत तो नहीं करती मगर जाना है, और उसके बाद जो है बस आपसे गुजारिश करने के लिए आया हूं कि चलते चलते कोई आखिरी नसीहत कर दीजिए। बहुत लंबी चौड़ी उन्होंने नसीहतें नहीं की, बहुत लंबी चौड़ी तकरीर नहीं की, बस उन्होंने कुरान मजीद का एक जुमला, एक फिकरा, एक आयत का एक शायद एक टुकड़ा ही कहा, अलम या अलम बे अन्नल्लाह यरा, बस इस बात को याद रखो कि तुम जहां भी हो खुदा तुम्हें देख रहा है। भाई ये बस से बड़ा मजहब तो कोई है ही नहीं, फिर इससे बड़ा फिर दीन कुछ भी नहीं। बस दीन यही है कि तुम जहां भी हो खुदा तुम्हें देख रहा है। तो इस लिहाज से अल्लाह की बारगाह में हमें देखना चाहिए कि हमने परवरदिगार आलम की बारगाह में मसलन उसकी अल्लाह की बातों से कितना असर लिया है। और खुदावंद आलम अल्लाह के नबी, उनकी सीरत को अपनी जिंदगी में कितनी जगह दी है। ऐ काश थोड़े से दिन ही मिल जाए, चाहे 2-4 दिन ही मिल जाए, कि इमाम की सीरत पर अमल कर ले, यानी मौका मिल जाए। मौका तो मिला हुआ है, तौफीक मिल जाए, चाहे एक ही दिन का अगर मौका मिल जाए ना, कि कमा हक्कु उनकी पैरवी हो जाए, क्या कहना उस जिंदगी का, क्या कहना उस लाइफ का। एक शब की लाइफ हजारों करोड़ों साल से बेहतर बन गई हजरत हुर अलैहिस्सलाम की एक दिन की जिंदगी इमाम की पैरवी में। काश के ऐसा मौका मिल जाए। खुदावंद आलम की बारगाह में दुआ करते हैं कि परवरदिगारा तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, हमें कुरान की नसीहतों पर, पैगंबर इस्लाम की बातों पर अमल करने की तौफीक इनायत फरमा। परवरदिगारा बातों ही की बातों की तकरार, यानी कुरान मजीद की तकरार ही हमारी जिंदगी में न रहे, बल्कि तकरार या अल्फाज की अदायगी से ज्यादा कुरान मजीद की बातों पर हम अमल कर ले। मालिक तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का ऐसी तौफीक इनायत फरमा। परवरदिगारा दुनिया से तो हर किसी को गुजरना है, हमारी मौत इस्लाम पे हो, दीन पे हो, ऐसी सआदत इनायत फरमा। परवरदिगारा हम दीन की खिदमत कर सके ऐसी तौफीक इनायत फरमा। परवरदिगारा दीन की वैसी खिदमत करे जैसी तू चाहता है, और उससे हमें बेनियाज कर दे कि जैसा हमारा मन चाहता है तबलीग करने का, हम उससे बेनियाज हो जाए, ऐसी तौफीक इनायत फरमा। परवरदिगारा तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद का, आका के जहूर में ताजील फरमा, हमें उनके आवान व अंसार में शुमार फरमा, हमारे रोज़ों को कबूल फरमा, जो लोग मर गए हैं उनको, उनके गुनाहों को माफ़ फरमा, उनकी नेकियों को कबूल फरमा,
उन्हें जवारे रहमत में जगा अता फरमा, बेघरों को घर अता फरमा, बीमारों को सेहत कामिला इनायत फरमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला